इससे पहले भी हम लोग ने आपके साथ डिस्कस किया था कि आपको क्यों सिल बैंड प्रोवाइड करना चाहिए, क्यों डीपीसी प्रोवाइड करना चाहिए। आज मैं आपको साइट पे लेके चलता हूं जहां पे मैं आपको दिखाऊंगा प्रैक्टिकली दिखती कैसे ये सारी चीजें। जैसे आप यहां पे देख रहे हैं, ये आप देख रहे हैं यहां पे ये पूरी लाइन, ये कंक्रीट की लाइन, इसको हम लोग कहते हैं डीपीसी। और थोड़ा सा ऊपर की तरफ आइए, यहाँ पे आप चेक कर पा रहे हैं, यहाँ पे हमारा सिल बैंड डला हुआ है या कंक्रीट का बैंड आप इसको कह सकते हैं। इससे फायदा क्या होता है, इस सेगमेंट में जो क्रैक्स है वो इधर की तरफ नहीं आएंगे, इस सेगमेंट में जो क्रैक्स है वो ऊपर की तरफ नहीं आएंगे। और एक पॉइंट यहाँ पे जान लीजिए, यहाँ पे आप ये जो पार्ट देख रहे हैं ना, अगर यहाँ से कोई भी मॉइस्चर ऊपर की तरफ आने की कोशिश करेगा वो यहीं पे ब्लॉक हो जाएगा। यहाँ पे ब्लॉक होने की वजह से आपकी ये जो पूरी दीवार है ये आपकी सीलन से बच सकती है। इसी तरीके की प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए पीटीएस कैड एक्सपर्ट को जरूर फॉलो करें।